तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। तो आज मैं व्लॉग स्टार्ट करने जा रही हूँ क्योंकि आज एक स्पेशल डे है और अभी हम लोग सभी जाने वाले हैं वहाँ। कहाँ वो तो आप लोग को व्लॉग के एंड में पता चलेगा कहाँ पर। तो पहले मैं रेडी हो गई, अभी मतलब रेडी पूरी तरह से नहीं हुई, अभी बाकी है, मम्मी काम कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल तो मैं रेडी हो जाती हूँ गाइस, रेडी नहीं हुई हूँ। और एक चीज़ दिखाती हूँ आपको, इसे देखिए, इस छोटू को देखिए, इसे देखिए, एकदम ये भी जाने के लिए रेडी है बट इसे नहीं लेके जाने वाले हम लोग। तो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं वायरलेस और यहाँ देख सकते हैं इतना ज़्यादा लोग भीड़ है क्योंकि सब लोग इधर इंडियन एयर फोर्स का शो देखने आए। तो गाइस बहुत लोग भीड़ हो चुके हैं और बहुत दूर दूर से लोग गाड़ी रिजर्व करके आ चुके हैं। इधर देख सकते हैं ऊपर तक लोग ही लोग हैं क्योंकि गाइस वायरलेस से लाचित घाट एकदम सामने दिखता है, पूरा क्लियर व्यू। तो इसीलिए सभी लोग ऊपर वायरलेस आए हैं इधर से अच्छे से देखने के लिए। शो स्टार्ट होने वाला है करीब 12:30 से, बट अभी 12:40 हो रहा है, बट अभी तक शो स्टार्ट नहीं हुआ और भीड़ भी पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है क्योंकि ऊपर से ना सब क्लियर दिखता है, इसीलिए लोग इधर आए हैं। तो गाइस फाइनली आ चुका है इंडियन एयर फोर्स का फर्स्ट हेलीकॉप्टर। बहुत दूर होने के कारण कैमरा में क्लियर नहीं आ रहा है, बट जो आप रियल में देख रहे हैं, जो देख रहे हैं, मतलब भाई गूज़बम्स आ जाता है गाइस। इतना अच्छा लग रहा था और साउंड मतलब क्या ही बोलूँ आपको, हम लोग मतलब चीखते चीखते हम लोग का गला बैठ गया था गाइस, इतना प्राउड हो रहा था, मतलब बहुत अच्छा लग रहा था।
ख़त्म हुआ इंडियन एयरफोर्स का शो और सच बात बोलूँ गाइस इतना अच्छा था ना, मतलब रियल में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। वीडियो में इतना क्लियर नहीं है बट रियल में सचमुच बहुत ही अच्छा था। बहुत सारे लोग होने की वजह से और रास्ते पे लोग पार्क कर रहे थे गाड़ी, इसीलिए यहाँ पर पूरा जाम लग चुका है। देखिए आप, लोग नहीं चल पा रहे और इतना दूर तक मतलब लोगों की भीड़, इतना अच्छा लग रहा है मत बोलिए। और एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इतना लोग होंगे, साथ ही बहुत मज़ा आया। डल्लू तुम्हें हेरे हो एयरफोर्स को? यस, जय जुबिंदा। जय जुबिंदा ना। ओह, तो गाइस आज का शो तो बेस्ट था और हम लोग ने काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया। तो गाइस आज का व्लॉग मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आई होप आप लोग को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। थैंक यू सो फॉर वॉचिंग, बाय बाय।